बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम सामीन, मैं हूं डॉक्टर शाहिद बशीर। आज जो टॉपिक मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं वो हैं छींकें ज़्यादा आना, जिसे स्नीजिंग कहते हैं। अगर तो छींक एक आधी आए ये तो सेहत की निशानी है। तो अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब छींक आए तो अल्हम्दुलिल्लाह कहो, और जो सुनने वाला है यरहमकल्लाह कहे। ये तो सेहत की निशानी हो गई। अगर ज़्यादा छींकें आएँ तो थोड़ी सी तकलीफ़ बढ़ जाती है, फिर उसका इलाज हमें करना चाहिए। बाज़ दफ़ा हम लोग जब धूप में या गर्दो गबार या कोई तेज़ तंबाकू वगैरह का कोई फील्ड हो या खेत हो या करीब कहीं मिर्चें पड़ी हों तो वो छींकें आनी शुरू हो जाती हैं और काफ़ी छींकें आनी शुरू हो जाती हैं। तो इसका तो इलाज ये है कि उन चीज़ों को हटा दिया जाए तो छींकें आनी बंद हो जाएंगी। बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि जब आदमी बाहर निकला है, सैर वगैरह कर रहा है, तो मौसम जो उस वक्त है वो बदल चुका है, उस मौसम बहार आ चुका है और हमारे जो पौधे हैं इर्द गिर्द उसकी जो हम कहते हैं फटाओ वो शुरू है, वहाँ से फूल वगैरह निकलते हैं, वहाँ से छोटे छोटे ज़रात जो है निकल के, उसे पोलन ग्रेन कहते हैं, उनके फूलों से निकलते हैं। तो वो भी बाज़ औक़ात इस चीज़ के लिए मसला बनते हैं। जब हमारे नाक में नथनों में चले जाते हैं तो छींकें आना शुरू हो जाती हैं। उसका तो इलाज ये है कि हम वहाँ बाहर सैर पर जाएं जब, तो हम अपने चेहरे के ऊपर मास्क फेस जो है वो चढ़ा लें तो उससे काफ़ी फ़ायदा हो जाएगा। तो अगर किसी तेज़ चीज़ की ये जो स्मेल वगैरह से छींकें आती हों तो इस चीज़ को हटाने से वो चीज़ें तो खुद ब खुद दूर हो जाती हैं। बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि आँखों में जलन शुरू हो जाती है, आँख जो सुर्खी माइल हो जाती हैं, नाक जो अंदर से सुर्खी माइल हो जाता है और ख़ारिश होनी शुरू हो जाती है। तो इसका इलाज हमें तो करना चाहिए। इसका बेहतरीन इलाज ये है कि आप रोगने गुल या रोगने कद्दू या घर में रोगने बादाम पड़ा हो तो उसके चंद कतरे यानी कोई 5 कतरे जो है ना नाक में टपकाएं और धूप में चलने वगैरह से इज्तनाब करें। तो अगर गर्मी है तो फिर ठंडे पानी से नहाएं तो काफ़ी फ़ायदा हो जाएगा। तो अगर गर्म नज़ला वगैरह है तो ये एक छोटी सी दवाई है जो हमारे पनसार खानों से मिल जाती है, बहीदाना। ये 3 माशा इसको लेकर तो इसको पिलाएं जो मरीज़ है, तो इंशाअल्लाह अफाका हो जाएगा और बीमारी जड़ी है वो ख़त्म हो जाएगी। तो अगर छोटे छोटे बच्चे हैं उनको बाज़ औक़ात छींकें आना शुरू हो जाती हैं तो वो बड़ा मसला बनता है। उसका कि एक बड़ा अच्छा इलाज है कि बकरी का जो गुर्दा है वो आग पर रख के भूने तो उसका जो पानी गिरता है वहाँ से, उसका चकीदा भी कहते हैं, वो कतरे कतरे गिरेंगे जब भूनेंगे तो उस पानी को इकट्ठा करें और नीम गर्म जो पानी है वो नाक में टपकाएं तो वो बिल्कुल माशाल्लाह ठीक हो जाएगा। तो परहेज़ इसका यही है कि गर्दो गबार से बचें, धूप में चलने फिरने से बचें और तेज़ चीज़ें मिर्च तंबाकू वगैरह की जो स्मेल है उससे बचें। नज़ला हो तो सर्द पानी से गुस्ल ना करें। तो मिर्च लहसुन प्याज गरम मसाला और तेज़ और गर्म चीज़ों से परहेज़ करें और ये आलू कचालू वगैरह चीज़ें ना खाएं। असल में बात फिर उधर ही जाती है जो पहले भी मैं आपसे शेयर कर चुका हूँ। ये सारी जो मैदे से गैसें उठती हैं ना, ये उसकी वजह से है। जो हम ऐसी जैसे कहते हैं बादी चीज़ें कम खाएं। तो इसमें जो आपको मैं मशवरा दे रहा हूँ चीज़ें खाने के लिए, वो बादी चीज़ों से परहेज़ करें और बकरी का शोरबा, चपाती, कद्दू पालक, शलगम, टींडा वगैरह की जो सब्जियां हैं वो खाएं। और छींकें आने की हालत में अगर नाक से खून जारी हो जाए तो ये एक नहायत खौफनाक अलामत है। फिर आपको किसी लायक तबीब या डॉक्टर से रुजू करना चाहिए। इसके जो अल्टीमेटली जो आखिर में आपसे मैं ये कहना चाहता हूँ कि एक तो ये इन चीज़ों से बचें। जो गर्द वगैरह उड़ती है, जो बाहर आप जाते हैं, कोई मिर्चें कहीं पड़ी हुई हैं किसी दुकान में, वहाँ से ज़रा दूर हट के रहें। तो थोड़ा सा आप परहेज़ करेंगे इन चीज़ों से तो आप बचे रहेंगे। इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।